ये अपने पास आ रखी है हुंडई ऑरा। इसमें दिक्कत है मीटर में। हमने जब इसे इसका मीटर खोला, मीटर खोलने के बाद हमने इसको चेक किया कि क्या दिक्कत आ रही है मीटर में। थोड़ी सी ये दिक्कत है। देखो दोस्तों, नई गाड़ी में मीटर खोलने में बहुत दिक्कत होता है कि डर लगा रहता है कहीं कुछ फाइबर वगैरह कहीं टूट ना जाए। फिर हमने इसे लिया है लैपटॉप पे। लैपटॉप पे लाने के बाद जो भी दिक्कत था, हमने इसका डाटा वगैरह जो भी दिक्कत था, हमने उसे सही किया, रिपेयर किया, लैपटॉप पे चेक किया। फिर हम लेके आ गए गाड़ी के पास। गाड़ी के पास लाने के बाद ये देखो दोस्तों, नई गाड़ी में दिक्कत होती है कि कहीं कुछ टूट ना जाए। कस्टमर भी खड़ा रहता है, कहीं टूट गया तो दिक्कत हो जाती। फिर हमने गाड़ी में लगा दिया। फिर हमने चेक किया, सब कुछ ओके था। फिर हमने कस्टमर को बोला, सर अब तो हो गया गाड़ी, एवरीथिंग। जिन भाई को भी किसी भी गाड़ी का मीटर रिपेयर करवाना हो, लोकेशन है चांदनी चौक, मुजफ्फरपुर।